देखो मिट्टू फिर से वही डाल पर बैठा है। हाँ, उसकी आँखों में कितनी शांति है। लगता है आज खुश है। देखो, उसका रंग बदल रहा है, हरी पत्तियों जैसा हरा। जब भी दिल खुश होता है ऐसा ही चमकता है। ये आग सब कुछ निकल जाएगी, मैं क्या करूं? अरे नहीं, डर के मारे तो पैर भी नहीं हिल रहे। अगर मैं हिम्मत दिखाऊं तो सब बच सकते हैं। डर को दबा, सांस ले मिट्टू, अब उड़ना होगा। जिस पीछे आओ, मैं तुम्हें सुरक्षित जगह पर ले जाऊंगा।